आज फिर घर में सब्ज़ी पकी थी और मेरा दिल बर्गर खाने को चाह रहा था घर से निकला मैकडोनल्ड पर लंबी लाइन में खड़ा अपनी बारी का इंतजार करने लगा क्या अचानक पास वाली दीवार के साए में एक शख्स आ बैठा जो غالबा मजदूर था और एक रुमाल से दो सूखी रोटियां निकाली रोटियां खोली तो अंदर हरी मिर्च का अचार था सामने रोटी खोलकर रखी और हाथ उठाकर दुआ मांगी और नवाला तोड़ा मैं उसे गौर से देखने लगा उसके में पर उसके चेहरे पर एक अजीब सी खुशी और शुक्र महसूस हो रहा था इतने में एक और मजदूर आकर उसके पास दीवार के साय में बैठ गया और अपने रुमाल से रोटी निकाली लेकिन उसकी रोटी में अचार भी ना था तब उस पहले मजदूर ने खाते हुए अपनी रोटी का अचार उसकी रोटी में रख कर कहा मेरा पेट भर गया था अच्छा किया जो तुम अचार नहीं लाए वरना मेरा जय हो जाना था बस ये वही आखिरी अल्फाज थे जो मैंने गौर से सुने भी और देखा भी इतने में आवाज आई जी सर आपका आर्डर क्या है मैंने मैकडोनल्ड के स्टाफ की तरफ देखा तो मेरी आंखों से आंसू निकल रहे थे और मुंह में एक लफ्ज़ भी नहीं था बस इतना कहा कि मुझे बर्गर नहीं पसंद और खिड़की छोड़कर उन मजदूरों के पास जाकर रुक गया मुझे सर पर खड़ा देखकर वो दोनों भुखला गए एक ने कहा बाबूजी अभी चले जाते हैं बस रोटी खाने जरा छाव में बैठ गए थे और मेरी आँखों से टिप टिप आंसू बहने लगे मैंने उनके पास घुटनों के बल बैठकर कहा अपनी रोटी से एक नावाला धोगे उन्होंने पूरी रोटी मेरी तरफ बढ़ा दी और झट से एक पुरानी सी बोतल खोलकर अपना पानी भी मेरे आगे कर दिया मैंने एक नावाला अचार के साथ जो मुंह में रखा काश मेरे पास अल्फाज होते कि इस दुनिया के सब खानों से लजीज लुकमा था मैंने रोते हुए पूछा ये खाना इतना लजीज कैसे है वो भी अचार के साथ मजदूर ने कहा बाबूजी, हलाल कमाने की कोशिश करते हैं शायद तब भी मज़ा आता है रूखी सूखी खाने का भी मुझे नहीं याद मैंने कितने लुक में लिए उस रोटी के और हाँ मुझे अब बर्गर नहीं पसंद सादा रोटी खाता हूँ जो बहुत लजीज होती है